सभी भाइयों को मेरा नमस्कार। यह गाड़ी Hyundai i10 मैग्ना, यह देखिए i10 मैग्ना। इसका हम गेयर ऑयल चेक करेंगे, अगर ख़राब होगा तो चेंज करेंगे, ठीक होगा तो ऐसे ही रहने देंगे। गेयर ऑयल चेक करने के लिए यह देखिए गियर बॉक्स की, ये गेयर ऑयल निकालने वाली ड्रेन नट है, ये डालने वाली ड्रेन नट है। गेयर ऑयल डालने वाली, इसको खोलेंगे, चेक करेंगे गेयर ऑयल कैसा है। यह देखिए गेयर ऑयल ठीक है। ये देखिए गेयर ऑयल ठीक है और पूरा है। इसका ड्रेन नट लगा देंगे, यह देखिए ड्रेन नट को लगा देंगे और अच्छे से टाइट करेंगे। यह देखिए अच्छे से टाइट कर देंगे। यह हुआ गेयर ऑयल चेक। सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारा नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।